तो हेलो गाइस, लेट्स राइड मोटो चैनल पे आपका स्वागत है। हम आपको आज N160 के एक छोटे से प्रॉब्लम के बारे में बताने जा रहे हैं जो इसका चेन प्रॉब्लम करता है। छोटे छोटे गड्ढों पर ये साउंड करता है, टक टक आवाज़ जो आती है। इसका अपन एक टेम्प्रेरी सॉल्यूशन किए हैं कि ये चेन के रबर के नीचे अगर अपन डबल टेप फंसा के रख देते हैं तो टक टक आवाज़ आने वाली साउंड 90% सॉल्व हो जाएगी। और इसके परमानेंट सॉल्यूशन के बारे में अपन अपनी बाइक की सेकंड सर्विस सेंटर में बात करेंगे, सर्विस सेंटर से बात करेंगे कि इसका परमानेंट सॉल्यूशन क्या होने वाला है। तो उस हिसाब से अपन अगला वीडियो लाएंगे। तो होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए और हमारे लेट्स राइड मोटो चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि हम आगे भी ऐसी हेल्पफुल वीडियो आपके लिए लाते रहें। तो जय हिंद, जय भारत।